यूएसए के एक छोटे से गांव में एक मजेदार बंदर घूम रहा था। अचानक उसने देखा कि गांव वाले आपस में झगड़ रहे हैं। कोई कह रहा था सड़क टूटी है, कोई बोल रहा था पानी नहीं आ रहा था। मीकू ने सबको काम बांट दिया। कोई सड़क साफ कर रहा था, कोई पानी की लाइन ठीक कर रहा था। थोड़े ही समय में पूरा गांव चमक उठा। सबने कहा, मीकू तुम हमारे राजा हो। मीकू मुस्कुराया और बोला, राजा नहीं, दोस्त बनकर रहूंगा। आज पूरा यूएसए गांव उसे प्यार से किंग मंकी कहता है।